wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyyina wal mursalin Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadzdziban. Sadaqallahu al-'azim. Muhtaram mu'azzaz bhaiyo buzurgo aziz naujawano, Allah jalla sya'nuhu humme nawazuhu ne humme sahiye tawfeeq diya ki Eid ul Fitr ki mubarak aur saadat ghadiya Ramadan ul Mubarak ki kamaa kaho qadar ki ho aur Ramadan ul Mubarak ko sahi guzara. Hazrat Qadir farmate hain jab banda Ramadan ul Mubarak sahi guzar kar قدردانی کے ساتھ تراویح اور روزہ رکھ کر جس وقت وہ عید کے دن پہنچتا ہے اس کے دل کے اندر ایک عجیب سی فرحت خوشی شادمانی محسوس کرتا ہے. یہ سوچ کر کہ اللہ آج تو پورا رمضان مبارک ہے, جو کچھ ہم نے کیا جو کچھ ہم نے پڑھا ان سب پر تو اجر دینے والا ہے, اور اس اجر کو لینے کے لیے ایک عجیب سی خوشی اس طرح ہوتی ہے جس طرح ایک بچہ پڑھائی پڑھ کر کامیاب ہو کر پرائز لیتے وقت اس کو جتنی خوشی ہوتی ہے جتنی اس کے اندر فرحت محسوس ہوتی ہے, اسی طرح اللہ جل جلالہ و جل جلالہ ان بندوں کو بھی خوشی نصیب کرتے ہیں جو بندے عید کا دن تمام رمضان کی قدردانی کے بعد پہنچتے ہیں. خصوصاً معتکفین بھی اس کا قابل ذکر ہے, اللہ کے دربار میں تسبیح تک پڑے ہو کر اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر اللہ کے سامنے رو کر انہوں نے اللہ کو بنانے کی پوری کوشش کی, اور اللہ رب العزت کو بنانے کے بعد وہ تقریب کے دن پہنچتے ہیں ان کو ایک بڑی خوشی نصیب ہوتی ہے اور محسوس ہوتی ہے. لیکن یہ بندے بہت سارے وہ بھی ہیں جنہوں نے رمضان کی قدر نہیں کی, رمضان مبارک کا روزہ نہیں رکھا, تراویح نہیں پڑھی. لیکن میرے عزیز بھائیوں, آج وہ ماں باپ کے الحمدللہ حاضر ہوئے ہیں, ان ماں باپ سے گزارش ہے اللہ آج مہمان نوازی کا دن بنایا اور ہم سب اللہ کے مہمان ہیں, اللہ ہمارا میزبان ہے. یہ اللہ کا گھر اللہ کی میزبانی کی جگہ ہے, اللہ نے ہم سب کو بلایا ہے کہ لوگ آؤ اور آ کر آج میری میزبانی کو قبول کر لو. ماشاء اللہ آپ نے میزبانی کو قبول کرتے ہوئے آ گئے, اللہ سے التجا کریں گے یا اللہ مانا کہ ہم بڑے قصوروار ہیں بڑے کمزور ہیں بڑے کمزور ہیں, نماز ایسی ہونی چاہیے نہیں ہو سکی, ذکر ایسی کرنی چاہیے نہیں کر سکے, تراویح ایسی پڑھنی چاہیے نہیں پڑھ سکے, یا اللہ ہم سے بہت بڑا قصور ہوا, یا اللہ ہم آج آپ کے سامنے معافی مانگتے ہیں, میں آپ کے سامنے توبہ کرتے ہیں, آپ کے سامنے استغفار کرتے ہیں, جو خطائیں ہم سے سرزد ہو گئی یا اللہ معاف کر دیجئے, معاف فرما کر آج آپ کا دسترخوان بچھا ہوا ہے. حضور مشرف علی کا لباس تو فی الایام الخالیہ, یہ وہ دسترخوان جو اللہ جنت میں بچھائے گا, یہ وہ دسترخوان جو آج اللہ بچھا ہوا ہے. آج اللہ نے دسترخوان بچھا کر تمام امتیوں پر روزے کو حرام قرار دے دیا. آج میرے مہمان نوازی کا دن کوئی روزہ نہیں رکھے گا, کوئی عید کا کوئی نماز نہیں پڑھے گا. سلام تو شکر ادا کرنے کے بعد علماء فرماتے ہیں اس سے پہلے کوئی نماز نہیں. کیوں؟ اللہ کے طرف سے چھٹی ہے, فجر کی نماز تم نے ادا کر لی, اب عید کی نماز تک کوئی نماز نہیں. تو اپنے مہمان ہو, مہمان نوازی کے لیے آئے ہو, اب تم جو مانگو گے کہہ دوں گا. فرمایا اللہ دو دن مہمان نوازی کرتا ہے, ایک وہ جو عید الفطر آج کا دن ہے, ایک وہ جو عید الاضحیٰ جو بقرعید کا دن ہے. یہ دو دن اللہ کی مہمان نوازی کا دن ہے, اسی لیے فرمایا یہ دونوں دنوں میں روزہ رکھنا حرام ہے. اللہ نے روزے کو پانچ دنوں میں حرام قرار دیا, اس میں یہ دو دن ہے. میرے عزیز بھائیوں, الحمدللہ ہم سب کے سب اللہ کی میزبانی میں آ گئے, اللہ سے یوں کہیں گے یا اللہ میزبان جس وقت مہمان حاضر ہو جاتا ہے پوچھتا ہے بتائیے کیا چاہیے, کیا کھائیں گے کیا پیئیں گے, اگر نمک کی کمی ہو گئی فوراً نمک حاضر, شکر کی کمی ہو گئی شکر حاضر, پانی کی ضرورت
नहीं हाजिर, झिलम पर बात नहीं करता, प्यार से बात करता है, मोहब्बत से बात करता है, कितना ही बड़ा आदमी क्यों ना हो मेजबान, लेकिन मेहमान कितना छोटा आदमी क्यों ना हो उसकी कदर करता है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन का यूमिन बिललाहि वल यौमिल आखिर फलयूमिन सिफ, जो भी अल्लाह पर आखिरत के दिन पर ईमान रखते हो वो अपने मेहमानों की इज्जत करे, एहतराम करे, इकराम करे। अल्लाह तो अल्लाह है, अल्लाह जरूर मेहमानों का इकराम करेगा। हम अल्लाह से कहेंगे, हम सब तेरे घर में हाजिर है, या अल्लाह हम बड़े कमजोर है, माफी मांगते हैं, बस आइंदा ऐसी गफलत वाला हरकत, गफलत वाली काम, गफलत वाला काम हर किस दिन करेंगे, जो हो गया सो हो गया, या अल्लाह माफी चाहते हैं। आप जिन लोगों को नमाज ले रहे हैं, मगफिरत के परवाने, उनमें हमें भी शामिल कर लीजिए, उनमें हमें भी शामिल कर लीजिए। अल्लाह से अगर कहेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह सुन लेगा, सब कहेंगे ना इंशाअल्लाह, अल्लाह से कहेंगे, अल्लाह से माफी मांगेंगे, अल्लाह से गिड़गिड़ा देंगे, अल्लाह से रो लेंगे, अल्लाह आज हमारा मेजबान है और हम मेहमान है। उलमा फरमाते हैं, एक वो दिन जो जो पांच ईदें जो इंसान की जिंदगी में आती है वो परमानेंट ईद होती है। वो कौन सी ईद है? ये तो ईद के ईद आई कल की, कल शाम पर हमारी ईदें खत्म हो जाएगी, आज शाम पर भी खत्म हो जाएगी, ईद का दिन खत्म। फिर उसके बाद लोगों ने उस ईद को बासी बना लेते, ईद कभी बासी नहीं होगी। ईद हमेशी जैसे कि मैं आपके ऊपर कहा करता हूँ, खुशबू कभी पत्थर नहीं होगा, खुशबू कभी पत्थर नहीं होगा, खुशबू तो खुशबू है, उसके साथ बदबू का सवाल ही पैदा नहीं होता। ईद के माने खुशी है, ईद के माने लौट कर बंदा अल्लाह के पास आना है। इसी को फरमाया, अल्लाह के दरबार से लौट लौट कर बंदा आता है, अल्लाह उसे बुलाकर दोबारा ईमान की तस्दीक करा देता है, दोबारा उसको मुसलमान बना देता है, दोबारा उसको आगोश इस्लाम में दाखिल कर देता है, दोबारा वो बंदा अल्लाह के दर पर आकर सजदा तेज होकर अल्लाह की बंदगी में शामिल हो जाता है। ईद के माने क्या? तमाम बंदों को अल्लाह लौट आते हैं। आप जानते हैं यही मस्जिद जहां पर हम लोग जुमे की नमाज पढ़ते हैं, तमाम मस्जिदों में माशाल्लाह जुमे की नमाज तो होती है, आज ईद की नमाज भी हो रही है। आप देख रहे हैं पूरा मजमा, नीचे भी ऊपर भी बाहर भी दाएं भी बाएं भी सब भरा हुआ है। इतना ही मजमा 10 बजे भी हाजिर होगा। अरे भाई यही मस्जिद इतना बड़ा मजमा, 7:30 की भी हाजिर, 10 बजे की भी हाजिर, ये उम्मत जो आकर इतनी भर रही है कहां से आ रहे हैं? यकीनी तौर पर अगर आप गौर करें, एक बड़ा मजमा जुमा भी नहीं पड़ता, एक बड़ा मजमा जुमा भी नहीं पड़ता, लेकिन उस मजमे को अल्लाह रब्बुल इज्जत ईद के दिन लौटा कर इस मस्जिद में लाते हैं, ईदगाह में लाते हैं। अरे मेरे बंदे लौट जा, अरे मेरे बंदे लौट जा, ईद के माने लौट कर अल्लाह के पास दोबारा आ जाना, लौट जा। बंदा लौट कर आ जाता है, अल्लाह के सामने सजदा करते हुए कह देता है, या अल्लाह मैं तेरा ही बंदा हूं लेकिन गुनहगार हूं, तेरा ही बंदा हूं लेकिन काफिर हूं, तेरा ही बंदा हूं लेकिन मैं तुझसे बहुत दूर हूं, या अल्लाह आज मैं आ गया तो अपना बदल कर रख ले, आज मैं आ गया तो मेरी तौबा कबूल कर ले, आज मैं आ गया तो मुझे माफ कर दे, आज मैं आ गया तो मुझे अपना ले। जैसे बरस हर बरस औलाद से माँ बाप दूर जाते हैं, जब औलाद आ जाती है माँ बाप बना लेते हैं, माँ बाप को बना लेते हैं, माँ बाप मान लेते हैं, चलो भाई 15-15 साल से लोग बाहर रहते हैं, 20-20 साल से बाहर रहते हैं, माँ बाप से कटे हुए रहते हैं, जब आते हैं तो माँ बाप दिल से लगा लेते हैं। इंशाअल्लाह आज जब हम आ गए अल्लाह से तौबा करेंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह माफ करेगा, करेगा इंशाअल्लाह। आज का दिन हम आजाद नहीं है, इस्लाम में खुशी और गम में आजादी नहीं है। गम में आकर अनकंट्रोल हो जाना, खुशी में आकर अनकंट्रोल हो जाना, अनकंट्रोल होकर वे आज औरतों का पर्दा निकाल देना और बच्चे सब नौजवान सब आजाद हो जाना, ऐसा हर चीज नहीं। हम लोग खुशी में भी पागल, गम में भी पागल, हम आज भी पाबंदी के साथ खुशी मनाएंगे, आजादी के साथ नहीं। और हम लोग आज खुशी मनाएंगे तो अल्लाह
अल्लाह के हुजूर के अंदर रहकर खुशी मनाएंगे। इसलिए मेरे अजीज भाइयों, मैं आप हजरात से गुजारिश करता हूं कि आप ऐसे ऐसी हरकतें ना करें जिससे अल्लाह हमसे नाराज हो जाए और जो मगफिरत का परवाना अल्लाह ने हमें दिया हमसे छीन लिया जाए। दूसरी बात, हमारे खवातीन को भी पर्दे के अंदर रखें। ज्यादा आप हजरात तैयार हो जाना, ज्यादा आजाद हो जाना और टैक्सी करना, मजे लूटना और घर के अंदर हंगामा करना, पेपर में नहीं होना, फहाशे यश होना, ये सब के सब गुनाह है, ये सब हमारी शरीयत में जायज नहीं है। दूसरी बात ये है कि हम लोग जिस तरह का दिन आमतौर पर बासी को सब लोग इधर उधर घूमने निकल जाते हैं, चाहिए जाने से मना नहीं किया जाता, शरीयत मना नहीं करती, लेकिन नमाजों का इंतजाम कीजिए। रमजान में आपने इबादत की है, रमजान में आपने रोजा रखा है, रमजान में आपने तरावी पढ़ी है, रमजान में आपने जिक्र किया है, रमजान में आपने अल्लाह को बनाया है, अल्लाह आपको अपना बना लिया। जब अल्लाह ने अपना बना लिया, हम लोग बनाया क्या करना करें? तो अल्लाह ने जब बना लिया, आज उसकी जोहर, आज की जोहर हमें शरीयत को बता देगी किसको अल्लाह ने बना लिया, अल्लाह ने किसकी बनाने को मान लिया, आज की जोहर बताएगी। मानने वाले दोबारा मस्जिद को आ जाएंगे, जिसको अल्लाह ने मान लिया वो असर को भी आ जाएंगे, मगरिब को भी आ जाएंगे, ईशा को भी आ जाएंगे। बाद में ये बातें लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तलाश में गुमशुदा, अरे कहाँ चले गए वो मुसल्ली जो फजर से लेकर ईशा तक मेरे ऊपर सवार हुआ करते थे, मस्जिद के सफेद पुकार नहीं है, मस्जिद के सफेद तलाश कर रही है, मस्जिद के सफेद गिड़गिड़ा रही है, मस्जिद के सफेद रो रही है, मस्जिद के सफेद कंप्लेन कर रही है, कहाँ चले गए मेरे मुसल्ली। बाहर का सब कब भरा फजर की नमाज में, फिर कब भरा रमजान भरा करता था, आजकल की फजर रो हम रमजानी नहीं है, हम मुसलमान है, मरते दम तक इंशाल्लाह अपनी वफादारी निभाएंगे, करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह ताला अपने सभी को अपने फजल व करम से कबूल फरमाए, ईद की तमाम खुशियां नसीब फरमाए, अल्लाह ताला खैर का मामला फरमाए, शर से हिफाज फरमाए। भाई इतनी दरख्वास्त है कि आदात इस वक्त हिंदुस्तान के क्या चल रहे हैं सब जानते हैं, जरा एहतियात के साथ हम अपनी ईद मनाए, ऐसी ना बनाए कि जिसके जरिए से हंगामा हो, शोर हो और उल्टे सीधे काम करने के बाद हमारे नौजवानों को तकलीफ उठानी पड़े, नौजवान के वालिद परेशान हो जाए और कौम के ऊपर बदनामी का धब्बा लगे, ऐसे हरकत हरगिज ना करे। जरा एहतियात के साथ अपने अपने सेल्फ कंट्रोल जिसको कहा जाता है, अपने साथी एतबार से अपने आप को काबू में रखें, काबू में रखकर इंशाल्लाह ईद मनाएं। अल्लाह ताला आफियत तमाम दे। Thank you.